हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे जेडेक्स खांसी सिरप के बारे में। जेडेक्स खांसी सिरप सूखी खांसी को दूर करने में मदद करता है। सिरप को किसी नियमित टेबल स्पून से नहीं बल्कि एक विशेष खुराक मापने वाले स्पून या कप से मापें। इस दवा का सेवन करते समय कंजेशन को कम करने में और गले को लुब्रिकेट करने में मदद करने के लिए अतिरिक्त तरल पदार्थ पिए। इसके कारण चक्कर आ सकते हैं और सुस्ती हो सकती है। इसका इस्तेमाल सुबह शाम खाना खाने के बाद करना चाहिए। धन्यवाद।